मैं राजू आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने कमाल के नए एपिसोड में। दोस्तों भी सुबह के बज रहे हैं 4:30 इन द मॉर्निंग और मैं खड़ा हूँ प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन पे और मैं जा रहा हूँ वाराणसी। सो फ्रेंड, आज की ब्लॉग हो रही है ट्रेन नंबर 54-292 की पैसेंजर ट्रेन है। तो चलिए फटाफट हम लोग टिकट लेते हैं और निकलते हैं स्टेशन की ओर। ट्रेन हमारी प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे लगी हुई है। चलिए भाई, ब्लॉग को पूरा देखना तभी मज़ा आएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो आपके इंटरेस्टिंग रोज़ लाता रहता हूँ। खाली बनारस दे दीजिए। थैंक यू अंकल। दोस्तों फाइनली हमने टिकट ले लिया है, अब चलते हैं। ट्रेन हमारे प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे लगी हुई है। दोस्तों इस ट्रेन की टाइम टेबल की बात की जाए तो ये रोज़ाना सुबह 5:05 से प्लेटफॉर्म नंबर 3 से प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन से छूटती है और बनारस हमें 9:20 पे पहुंचा देती है। ये टोटल डिस्टेंस कवर करती है 128 किलोमीटर। तो हमारी ट्रेन फाइनली लग चुकी है। चलिए ट्रेन पे बैठते हैं और एंजॉय करते हैं। दोस्तों हमारी फाइनली ट्रेन लग चुकी है प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर। जैसा कि आप देख रहे हैं ये लगी है भाई अपनी ट्रेन, और हम लोग आज आगे बैठेंगे। तो फाइनली हम अपनी ट्रेन में बैठ चुके हैं और केवल 5 मिनट रह गया है ट्रेन छूट। भाई देखिए एकदम ट्रेन खाली है। दोस्तों अपनी फाइनली ट्रेन सुबह 5:05 प्लेटफॉर्म नंबर 3 से छूट चुकी है। बाय बाय प्रतापगढ़, शाम को मिलता हूँ। दोस्तों भी सुबह के टाइम हो रहे 5:15 और बाहर एकदम अंधेरा भी बिछाया हुआ है और ठंड बहुत ज़्यादा है और ट्रेन में बिल्कुल भी पैसेंजर नहीं है। तो एक बार हम आपको दिखा देते हैं। तो अपनी ट्रेन फाइनली जंघई जंक्शन पहुंच चुकी है और टोटल डिस्टेंस 53 किलोमीटर कवर कर चुकी है। ये देखिए कहाँ तक जाओगी? कहाँ जाओगी? सूर्यावा अंदर जाके बैठ जाओ। ये बजे रात के हम जागा थे। ठंड लग रही है? हाँ बहुत तेज। वहाँ से आवा था ताला का। अच्छा, प्रतापगढ़ से पकड़ी हो? अंदर क्यों नहीं बैठी? अंदर में कुछ नहीं दिखाई दिया, एकदम ठंडी का
एंड अपना नेक्स्ट स्टॉप होगा भदोही और यहाँ का स्टेशन कोड है BOI। और यहाँ का भाई कारपेट बहुत प्रसिद्ध है, यहाँ कारपेट बनता है। दोस्तों आपका भाई फाइनली बनारस रेलवे स्टेशन पहुंच चुका है और ट्रेन अपने राइट टाइम से 20 मिनट डिले थी। और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मिलती हैं अगली वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।